ये जो हमले हो रहे हैं गुजरात में परप्रांतियों पर, उसमें किसी न किसी तरह कांग्रेस का हाथ है, और एक ऐसा संगठन और एक ऐसा नेता जो इस संगठन का मुखिया है, उस पर कोई एक्शन लिया जा नहीं रहा, वो बिहार का प्रभारी बनाया जा रहा है। अल्पेश ठाकुर गुजरात विधानसभा कांग्रेस पक्ष के हमारे सम्माननीय साथी है, सामाजिक राजनीतिक नेता है और सभी जाति भाषा धर्म प्रांत की सीमाओं को तोड़ने वाली कांग्रेस पार्टी के वो सिपाही हैं। आज अल्पेश ठाकुर जी अखिल भारतीय कांग्रेस समिति में सचिव के तौर पे बिहार संगठन को देख रहे हैं, उनको संवार रहे हैं और बिहार में भारतीय जनता पार्टी का जनाधार दिन प्रतिदिन गिरता जा रहा है। गुजरात में युवा बेरोजगारी के कारण दर दर भटक रहा है और जीएसटी एवं नोटबंदी के कारण गुजरात में प्रतिदिन हजारों फैक्ट्रियां, कारखाने, उद्योग और व्यापारिक संस्थान बंद होते जा रहे हैं। बेरोजगारी की आग में धकेले जा रहे परप्रांतीय आज रोजगार के अवसर नहीं मिलने के लिए गुजरात से पलायन कर रहे हैं। इस सरकार की निष्फलताओं को छुपाने के लिए सत्ता में बैठे लोगों ने सभी मोर्चे पर विफल रही भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने गुजरात में प्रांतवाद का जहर घुलकर वर्ग विग्रह के षड्यंत्र से दुनिया भर में फैले हुए गुजरातियों की जान पर जोखिम खड़ा किया है। मैं सभी गुजरातियों को प्रार्थना करता हूं कि हम संयम बरते, शांति बनाए रखें और गांधी और सरदार के गुजरात में दूध में शक्कर की तरह हमसे मिलजुल गए परिवार के अंग का हिस्सा जिसको माना जाता है, पूरे भारतवर्ष के जो प्रवासी लोग गुजरात में हैं उनकी सुरक्षा करें। देखिए, आप मानते हैं कि ये जो हमले हो रहे हैं वहाँ अल्पेश ठाकुर का या ठाकुर सेना का कोई रोल नहीं है, कोई भी इसमें इन्वॉल्व नहीं है? मैं स्पष्ट रूप से मानता हूं अल्पेश ठाकुर पहले कांग्रेस में थे, आज भी वो कांग्रेस में है और कल भी वो कांग्रेस में रहने वाले हैं। ये बयान उन्होंने बीते हफ्ते जारी किया था। सत्ता में बैठे लोग विपक्षी दलों को, विपक्षी कार्यकर्ताओं को कहीं धन बल से, सत्ता बल से ललचाने का हमेशा काम करते आए हैं। जो लोग उनकी लालच में नहीं फंसे उनको डराने का काम करते आए हैं। जो लोग उनसे नहीं डरे उनको सत्ता बल से धमकाने का काम करते आ रहे हैं और उनकी धमकियों के सामने लोगों की आवाज को आगे बढ़ाने वाले कार्यकर्ताओं के चारित्र को हनन करने की भारतीय जनता पार्टी ने जो साजिश रची है, उनका जवाब गुजरात के सभी जाति भाषा धर्म के लोग आने वाले दिनों में देंगे। अल्पेश ने व्यथित होकर ये कहा है कि बतौर विधायक वो अपना इस्तीफा दे देंगे, इस तरह का उनका बयान है। किस तरह से देखते हैं इस बयान को? बीते हफ्ते गुजरात के साबरकांठा जिले में ठाकुर समाज की एक 1.5 वर्ष की बच्ची पर नराधम ने उनका शारीरिक शोषण किया, उन पर बलात्कार किया और पूरे गुजरात में मेरी माँ बहन, माँ बेटी आज सलामत नहीं है, क्योंकि भाजपा के शासन में नलिया की निर्भया को आज तक न्याय नहीं मिला। पाटन की जो पीड़िता है उनको आज तक न्याय नहीं मिला। सूरत में एक नराधम ने माँ बेटी का यौन शोषण करते हुए उनका मर्डर किया, फिर भी उनको न्याय नहीं मिला। और मुझे लग रहा है कि सत्ता में बैठे लोग आज मौज कर रहे हैं और उनकी सजा मेरी गुजरात की माँ और बहन बेटियां भुगत रही है और माँ बहन बेटी के दर्द को
आवाज के रूप में आगे बढ़ाने वाले कांग्रेस पक्ष के जनप्रतिनिधि अल्पेश ठाकुर ने सरकार के सामने सर उठाया, उनकी लालचों में नहीं आया, उनकी धमकियों से नहीं डरे, उनको अपने पार्टी में शामिल करने में भारतीय जनता पार्टी के लोग विफल रहे हैं। इसीलिए अब भारतीय जनता पार्टी के लोगों को अल्पेश ठाकुर नाम का अंगूर खट्टा लग रहा है और उनके चारित्र का हनन करने की साजिश के तहत प्रांतवाद का जहर घुलकर गुजरात की शांति में आग लगाने का काम सत्ता में बैठे लोगों के इशारे हो रहा है।